वेलकम बैक फ्रेंड्स, सुहिता टेक। मैं आज आपको बताऊंगा कि आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में आईफोन 8 की रिंगटोन कैसे ला सकते हैं। मेरी पिछली वीडियो में मैंने आपको आईफोन 10 की लॉन्चर के बारे में बताया था। आप सोच रहे होंगे कि मैं क्या लिख रहा हूँ। मैं लिख रहा हूँ लाउड रिंगटोन्स। जी हाँ, आपने सही सुना, आईफोन 8 की रिंगटोन। आप सोच रहे होंगे कि आईफोन 8 की रिंगटोन से आप क्या करेंगे, जबकि आपके पास लॉन्चर आईफोन 10 का है। दोस्तों, ये एकदम ओरिजिनल है, इसलिए मैं आपको आईफोन 8 की ओरिजिनल रिंगटोन डाउनलोड करके बताता हूँ। दोस्तों, मुझे याद नहीं है कि मैंने पिछली बार कौन सी वेबसाइट से किया था, इसलिए अब मैं देखता हूँ। तो देख सकते हैं आप दोस्तों, आईफोन 6 ओरिजिनल रिंगटोन, आईफोन 8 प्लस रिंग, तो हम इसे रॉन्ग कर देते हैं। आप देख सकते हैं गैलेक्सी S8 एज की भी है। यहाँ पे हम सर्च करेंगे। दोस्तों, अगर यहाँ पे आईफोन 10 की भी मिल जाती है तो भी हम उसे ले सकते हैं। तो ये हमने देखा है iOS 10। हम इसे प्ले करके देखेंगे। दोस्तों, ये किसी काम की नहीं है, इसलिए हम इसे जाने देते हैं। हम आपको दिखाते हैं। आप ये देखिए, इसे सुनिए। दोस्तों, ये बहुत अच्छी रिंगटोन है, इसलिए हम इसे डाउनलोड कर लेते हैं। और आप देख सकते हैं, गलती से हमारी आईफोन 10 की भी हो चुकी है। हमने आईफोन 6 की है। ये बहुत अच्छी रिंगटोन है, आपने सुनी है। और अब आप देख सकते हैं आईफोन 6 ओरिजिनल MP3। हम इसे अपनी म्यूज़िक प्लेयर से आपको सुना के दिखाते हैं एक और बार। दोस्तों, मेरे फ़ोन का साउंड थोड़ा कम है, इसलिए आपको ये ऐसी दिख रही है। आपका शुक्रिया। मैं आपको वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।